स्क्रॉल मत करो, मैं हूँ तुम्हारा कॉफ सिरप बॉटल। पर रोज रोज लोगे तो मैं दावा नहीं प्रॉब्लम बन जाऊंगा। तुम सोचते हो मैं सिर्फ खांसी छुपाता हूँ, पर जब तुम बिना सोचे रोज पीते हो, मैं तुम्हारी नेचुरल कॉफ रिफ्लेक्स को लाजी बना देता हूँ। मुझमें एंटीहिस्टामिन्स और सप्रेसेंट्स होते हैं, इसलिए मैं तुम्हें ज्यादा स्लीपी बना देता हूँ, लिवर पर लोड बढ़ाता हूँ और धीरे धीरे हैबिट क्रिएट करता हूँ। पर ट्विस्ट सुनो, तुम मुझे कंट्रोल कर सकते हो। रूल 1, हर कॉफ में सिरप नहीं, स्टीम, वार्म वाटर और रेस्ट पहले। रूल 2, 3 दिन से ज्यादा कॉफ हो तो डॉक्टर दिखाओ। रूल 3, रूट कॉज ट्रीट करो, वरना मैं सिर्फ सिम्टम छुपाता हूँ। खांसी स्मार्टली ट्रीट करो, बॉटल के कंट्रोल में मत आओ। फॉलो दवाईनामा, सेव दिस रील और शेयर करो उस दोस्त के साथ जो हर कॉफ में सिरप लेता है।